Hare Krishna, and a very happy morning, my dear students. Students, in the previous classes, I have finished the first lesson of English One Book, The Swing. And I hope that you all have completed it. Right? Today, I am going to teach you the second lesson of English One, that is Cheeku and Jhumri. Okay? This is a story. So, what is about the lesson? The lesson is about two animals friends, animal friends named Cheeku and Jhumri. Yes, lesson kiske baare mein? Two animal friends the. Two friends the. Animal the wo, dono. Cheeku and Jhumri. And their names were Cheeku and Jhumri. Okay? The story tells us how true friendship is greater than above all. Story tells us matlab hame batati hai how true friendship matlab sachi, true matlab sachi, friendship matlab dosti. Is greater than above all. Greater than मतलब सबसे बड़ी है. Above all मतलब सारी चीजों से सबसे ज्यादा ऊपर है सच्ची दोस्ती. True friendship. Okay? So that we can say the friend in need is the friend indeed. ठीक है? तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि कभी भी जरूरत पड़ने पर हमें सिर्फ दोस्त ही काम में आते हैं. ठीक है? चलिए. Now I'm starting the story. Cheeku monkey was sitting on top of a tree hungrily devouring bananas. ठीक है? Cheeku नाम का monkey था, was sitting बैठा हुआ था on top of a tree. Top of a tree मतलब पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था, hungrily devouring bananas. और hungrily मतलब बहुत जोर से उसको भूख लग रही थी and he was eating bananas very hungrily. ठीक है? Devouring means eating very hungrily, eating in a fast manner. Okay? Hungrily devouring bananas. As soon as he finished one banana, he threw the peel down and started on the next one. As soon as, मतलब जैसे ही he finished, वो खत्म करता था one banana, एक केला, he threw, वो फेंक देता था peel down, peel मतलब उसका छिलका नीचे फेंक देता था and started on the next one और दूसरा banana खाना शुरू कर देता था. Okay? Suddenly he noticed a small goat chewing the peel that he had thrown and looking up at him. तभी suddenly मतलब तभी he noticed उसने देखा उसने notice करा a small goat एक छोटी बकरी chewing मतलब चबा रही है the peel उस छिलके को चबा रही थी that he had thrown जो उसने फेंका था thrown मतलब फेंका था and looking up at him और उसकी तरफ देख रही थी from time to time बार बार खा रही थी और बार बार उसकी तरफ देख रही थी Cheeku की तरफ. ठीक है? Cheeku liked the goat. Cheeku को बकरी पसंद आई. He climbed down. वो नीचे आया. Climbed down मतलब नीचे उतर कर आया. The tree पेड़ से नीचे उतर कर आया and spoke to the goat. और वो goat को बोला, whose name was Jhumri. जिसका नाम Jhumri था उसको बोला and the two became उससे उसने बात करी and the two became best friends. और फिर वो दोनों बहुत अच्छे friends बन गए. Best friends बन गए. ठीक है? Very often Cheeku would take Jhumri to a house which had a jackfruit tree. Very often मतलब प्रायः कई बार Cheeku would take ले जाता था Jhumri to a house. उसको एक वहाँ एक घर पर ले जाता था which had a jackfruit tree. Jackfruit मतलब कटहल. कटहल jackfruit आपने सब्जी देखी होगी कभी कटहल. That is its English word is jackfruit. Okay? So, उस घर में लेके जाता था जहाँ पर एक jackfruit tree था. Jhumri would wait outside the wall of the house and Cheeku would climb the tree. Jhumri क्या करती थी? कि घर के बाहर वेट करती थी. Wall of the house मतलब घर की दीवार के बाहर वेट करती थी. She would wait outside and it would wait outside and Cheeku would climb the tree. और Cheeku क्या करता था? पेड़ के ऊपर चढ़ जाता था. Break the leaves. उसकी पत्तियों को तोड़ता था and throw them down for Jhumri. और उसके बाद इस jackfruit ये देखिए tree में jackfruit लगा हुआ दिख रहा है ये तो इस पेड़ पर चढ़ जाता था और इसकी जो leaves थी पत्तियाँ थी उनको throw them down throw मतलब फेंकता था उनको नीचे for Jhumri Jhumri के लिए उनको खाने के लिए फेंकता था. Jhumri loved jackfruit leaves. Jhumri loved मतलब उसको पसंद थी jackfruit की leaves jackfruit की पत्तियाँ उसको पसंद थी. It made her strong. जो कि वो पत्तियां उसको क्या बनाती थी स्ट्रॉन्ग बनाती थी. नाउ ऑन पेज नंबर 12 वन डे द टू फ्रेंड्स वॉन्डर्ड टू द एंड ऑफ द टाउन. एक दिन दोनों फ्रेंड्स जो थे वॉन्डर्ड मतलब घूम रहे थे टू द एंड ऑफ द टाउन मतलब टाउन के काफी एंड वाले पोर्शन में जाके टाउन के काफी बाहर वाले हिस्से में जाके
घूम रहे थे उधर, वांटेड मतलब घूम रहे थे. अ ह्यूज क्राउड हैड गैदर्ड देयर. ह्यूज मतलब बहुत बड़ी क्राउड मतलब भीड़. हैड गैदर्ड मतलब इकट्ठी थी वहां पर, जहां पर वो घूमने गए तो वहां पर एक बहुत बड़ी बहुत सारी भीड़ वहां पर जमा थी. सडनली अ लेडी नोटिस चीकू. तभी एक लेडी ने चीकू को देखा, नोटिस मतलब देखा. एंड ऑफर्ड हिम सम बनानास. और उस ऑफर करना मतलब कि उसको दिया चीकू को कुछ, उसने बनानास दिए. अदर्स फॉलोड द सेम. और उसके बाद जो और भी लोग थे वहां पर उन लोगों ने भी यही करा, उन लोगों ने भी चीकू को बनाना दिए. चीकू वाज सरप्राइज. चीकू को बहुत आश्चर्य हुआ. इट वाज अ टेंपल डेडिकेटेड टू लॉर्ड राम एंड एस चीकू बिलोंग्ड टू द सेम फैमिली एस हनुमान. इट वॉज अ टेम्पल डेडिकेटेड टू लॉर्ड राम. और वो कि वहाँ पर जो चीकू जो भीड़ इसलिए हो रही थी बिकॉज देयर इट वॉज अ टेम्पल. और वो किसका टेम्पल था? भगवान राम का टेम्पल था. लॉर्ड मतलब भगवान राम का टेम्पल था. एंड एस चीकू बिलोंग टू द सेम फैमिली. और चीकू क्या था? एक मंकी था. तो वो हनुमान जी भी एक बंदर थे ना, मंकी थे, तो वो चीकू भी उन्हीं उसी फैमिली को बिलोंग करता था. पीपल वर पेइंग हिम रेस्पेक्ट. इसलिए जो लोग थे वो चीकू को रेस्पेक्ट दे रहे थे, आदर दे रहे थे, बिकॉज ही वॉज ऑल्सो द फैमिली ऑफ मंकी. ओके. झुमरी वॉज नॉट अलाउड नियर द टेम्पल. झुमरी को टेम्पल के पास में जाना, नियर द टेम्पल, नियर मतलब पास में, उसको जाना अलाउ नहीं था. वो नहीं जा सकती थी मंदिर के पास में. ठीक है. However, that did not bother Cheeku. However, मतलब उस वजह से that did not bother Cheeku. उससे Cheeku bother मतलब कोई फर्क नहीं पड़ना. Cheeku को कोई फर्क नहीं पड़ता था कि झुमरी को मंदिर में के पास नहीं आने देते. तो Cheeku does not care for it. Okay, he didn't care for it. He felt so proud of the attention he was getting that he decided to settle on the tree near the temple. He felt so proud. Felt मतलब उसको लगता था, बहुत उसको गर्व होता था. Of the attention, जो उसको attention मिल रहा था लोगों से, he was getting, जो उसको मिल रहा था, that he decided, तो उसने decide करा to settle on the tree near the temple, कि मैं ये जो मंदिर के पास में ही जो पेड़ है, near मतलब पास में जो पेड़ है, मैं वहीं पर ही आकर अब रहने लगूंगा. Jhumri moved away from the temple. और Jhumri को उसके temple में आना allowed नहीं था, इसलिए वो temple से दूर चली गई, temple side, but did not leave that part of the town. मंदिर वाले एरिया से तो दूर चली गई, बट मंदिर जिस एरिया में था उससे बाहर नहीं गई. ठीक है. शी लव्ड चीकू, क्योंकि वो चीकू को प्यार करती थी. एंड न्यू, और उसको पता था कि दैट दे वुड बी फ्रेंड्स अगेन, कि वो वापस से फ्रेंड्स बन जाएंगे. ओके स्टूडेंट्स, आज इतना ही हम पढ़ेंगे स्टोरी में. द आगे का लेसन आगे की क्लास में पढ़ाऊंगी मैं आपको. आपको इस लेसन की रीडिंग बहुत अच्छे से करनी है. ठीक है. और प्रोनंसिएशन आप ये ध्यान रखिए कि आपका एकदम क्लियर हो. ठीक है. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू ऑल ऑफ यू एंड टेक केयर.